टोचा है ना, दोनों गाड़ियाँ खड़ी होगी भाई। अभी 7250 और जॉन्डियर 5105 जो कि 42 HP की होती है, और ये 7250 HP की दोनों में टोचन हुआ। तो इसमें एक कारण हुआ ना, ये जॉन्डियर वाला अपना हाइड्रोलिक ऊपर कर दिया और इसको टान के लेकर चला गया। और फिर से एक बार फिर से खड़ी पड़ी है। महिंद्रा 9605 वर्सेस 7250।